ओ नो नो नो, हमारे बेबी का मुंडी कौन चुरा ले गया। ओ नो, हमारे बेबी का मुंडी। ओ नो, ये तो सिर चुरा ले आया है हमारे बेबी का मुंडी। ओ नो, भालू भी हमारे छोटी बेबी पे हमला कर दिया है। ओ नो, इन दोनों को तो बचाना पड़ेगा। चलो चलो, किसी से मत लेते हैं। चलो, यहाँ पर तो स्पाइडरमैन है, स्पाइडरमैन से मत लेते हैं। स्पाइडरमैन, थोड़ा अपना गन दीजिए। ले जाओ। चलो चलो, स्पाइडरमैन का गन लेते हैं। चलो चलो चलो, शेर को भगाते हैं जल्दी से। चलो चलो, जल्दी से शेर को भगाते हैं। चलो चलो, गन से शेर को भगाते हैं। हटो शेर, जल्दी हटो, जल्दी हटो, जल्दी हटो। चलो, भालू को भी भगाते हैं। भालू को तो भगा दिए। चलो चलो, स्पाइडरमैन का गन लौटा देते हैं। लो अपना स्पाइडरमैन गन। थैंक यू स्पाइडरमैन। चलो चलो, बेबी का मुंडी लगाते हैं। चलो चलो, बेबी का मुंडी लगाते हैं। चलो, छोटे वाले बेबी को भुलाते हैं। चलो चलो, छोटे वाले बेबी को लाते हैं जल्दी से। ओ नो, चलो चलो, देखो कितना प्यारा छोटा वाला बेबी है। और देखते हैं दोस्तों। ओ नो, इधर तो बेबी का हेलीकॉप्टर है। ओ नो, कितना प्यारा बेबी का हेलीकॉप्टर है। ओ नो, वाह, कितना प्यारा बेबी का हेलीकॉप्टर है। चलो चलो, बेबी को दे देते हैं। कितना प्यारा बेबी का हेलीकॉप्टर है। ओ नो, ओ नो, लग रहा है बेबी को भूख लग गया है। चलो, इसके लिए कुछ खाने को लाते हैं। चलो चलो, बेबी के लिए कुछ खाने को लाते हैं। चलो स्पाइडरमैन, बेबी को कुछ खाने के लिए लाते हैं। चलो जल्दी से, चलो जल्दी से डंपर में बैठ जाते हैं। चलो, बेबी के लिए कुछ खाने को लाते हैं। जल्दी से चलते हैं। चलो चलो, चलते हैं डंपर से। ओ नो, इतनी सारी। ओ नो, यहाँ पर तो चिप्स भी है। यहाँ पर तो कुरकुरा भी है। ओ नो, यहाँ पर तो पल्स चॉकलेट भी है। यहाँ पर तो पार्ले जी भी है। ओ नो, इतने सारे। यहाँ पर तो मिल्क भी है। ओ नो, चलो चलो, दुकान वाले भैया से बात करते हैं। दुकान वाले भैया, ये हमको चाहिए, पहले पैसा लाओ। चलो चलो चलो, दुकान वाले भैया के पैसा लाते हैं पहले। ये लो दुकान वाले भैया पैसा, ये हमको सब दे दो। चलो चलो चलो, सब रखते हैं। पल्स चॉकलेट रखते हैं। चलो चलो, पहले पल्स चॉकलेट रखते हैं। सभी पल्स चॉकलेट रख लेते हैं। देखो इतने सारे हैं, सभी पल्स चॉकलेट को रख लेते हैं। दोनों, चलो चलो, पार्ले जी भी रखते हैं। देखो कितना पार्ले जी। चलो चलो, पार्ले जी को रखते हैं। नो, यहाँ पर बेबी का मिल्क भी है। चलो चलो, बेबी के लिए मिल्क रख लेते हैं। चलो, चिप्स का पैकेट भी रख लेते हैं। यहाँ पर तो कुरकुरा भी है। चलो, कुरकुरा को भी रख लेते हैं। चलो चलो चलो, जल्दी से चलते हैं। चलो, जल्दी से चलते हैं। चलो दोस्तों, जल्दी से बेबी के सभी उतारते हैं खाने वाले। चलो चलो, कुरकुरा पैकेट भी उतारते हैं। चलो, चिप्स का पैकेट भी उतारते हैं। देखो सभी बेबी के लिए है। चलो चलो, सभी बेबी के लिए देते हैं जल्दी से। चलो चलो, ये मिल्क है छोटे वाले बेबी के लिए, तुम पी लो। ओ नो, चलो चलो, ये देखो पार्ले जी बेबी के लिए। ये देखो 4 पार्ले जी है ये तो। चलो, पर्ल चॉकलेट को भी दे देते हैं। देखो कितने सारे खाने वाले हो गए बेबी के पास। चलो, सभी दे देते हैं बेबी को। चलो चलो। ओ नो नो, बेबी को लग रहा है तीखा लग गया। ओ नो, ये कुरकुरे से बेबी को तीखा लग गया है। चलो चलो, इसके लिए पानी लाते हैं। चलो चलो, चलो चलो, बेबी को पानी पिलाते हैं जल्दी से। चलो बेबी, ये पानी पी लो जल्दी से। अरे बेबी तो पानी पी लिया, जल्दी से पानी पी लो। चलो चलो, यहाँ पर रख देते हैं। चलो चलो चलो, बेबी को घुमाने को लेके चलते हैं मेला। चलो चलो चलो, दोनों बेबी को मेला घुमाने के लिए चलते हैं। डंपर में बैठा देते हैं। चलो, छोटे वाले बेबी को भी मेला घुमाने के लिए लेके चलते हैं। चलो चलो, चलते हैं। ओ नो, यहाँ पर देखो। ओ नो, यहाँ पर तो कितने प्यारे प्यारे डक हैं। चलो, ये भी बेबी के लिए ले लेते हैं। चलो चलो, कितने प्यारे हैं। चलो चलो चलो, बेबी को दे देते हैं। ले लो बेबी, ये डंपर में अपना रख लो। चलो चलो चलो, चलो अभी यहाँ से चलते हैं हम। चलो चलो चलो, चलते हैं यहाँ से। ओ नो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो स्केटिंग बॉय है। ओ नो, ये तो स्केटिंग करता है दोस्तों, कितना प्यारा है। चलो चलो, इनसे स्केटिंग करवाते हैं। चलो चलो, स्केटिंग करो। ओ नो नो नो, ये तो डंपर में लड़ जा रहा है। चलो चलो, फिर से स्केटिंग करवाते हैं। चलो, यहाँ पर स्केटिंग करो, जल्दी से करो करो। ओ नो, स्केटिंग कर रहा है। चलो चलो, यहाँ से चलते हैं। यहाँ पर देखो दोस्तों, ओ नो, नाइस बाइक, स्पोर्ट बाइक है ये तो। ओ नो, ये क्या है, ये तो रोबोट है। ओ नो नो, ये तो रोबोट है। ये तो दोनों में टक्कर हो गया है। चलो चलो, इन दोनों को हटाते हैं, झगड़ा मत करो। चलो चलो, इनको हटाते हैं। ये देखो, ये तो रोबोट वाला एरोप्लेन है। ओ नो, कितना प्यारा रोबोट वाला एरोप्लेन देखो। ओ नो, देखो देखो दोस्तों। चलो चलो, इसको भी यहाँ पर रख देते हैं, झगड़ा मत करो, एक साथ रहो। चलो चलो, यहाँ से चलते हैं। इधर देखो। ओ नो नो नो, यहाँ पर जेसीबी तो घोड़ा के ऊपर चढ़ गया है। चलो चलो चलो, इसको हटाते हैं, जेसीबी को यहाँ पर से हटाते हैं। ओ नो, ये तो नहीं हट रहा है।
नो नो हटो जेसीबी, जल्दी हटो हटो। ओ नो, ये तो घोड़ा के ऊपर चढ़ गया है, इसको तो मार दिया है। चलो चलो इसको उठाते हैं। ओ नो, चलो चलो जेसीबी को पहले साइड करते हैं। चलो चलो जेसीबी तुम इधर आओ साइड में। ओ नो, ये तो जेसीबी बहुत बुरा है। चलो चलो इसको हटाते हैं। ये देखो कितना नाइस घोड़ा है। चलो चलो इसको, चलो चलो डंपर में रख लेते हैं बेबी के पास। चलो इसको लेके चलते हैं। ओ नो, यहाँ पर देखो। ओ नो नो नो, यहाँ पर तो 3 स्पाइडरमैन है। ओ नो, इसका क्या नाम है? ओ नो नो नो, इसको उठाते हैं। देखो कितने प्यारे प्यारे हैं हमारे पास। चलो चलो इसको देखते हैं। ओ नो, ये तो ब्लैक भी है एक। ये तो रेड ब्लू ब्लैक है। ओ नो, इसको देखते हैं। ओ नो नो, इसमें तो लाइट भी जल रहा है। दूसरे में देखते हैं, ब्लू वाले में देखते हैं लाइट जल रहा है कि नहीं। ओ नो नो, इसको भी जल रहा है। ब्लैक वाले में देखते हैं। ओ, ये तो ब्लैक वाला भी लाइट जल रहा है। चलो चलो इसको डंपर में रख लेते हैं बेबी के पास। चलो दोस्तों, तीनों को डंपर में रख लेते हैं। देखो कितने प्यारे प्यारे हैं। चलो चलो इसको लेके चलते हैं घर बेबी के साथ। देखो कितने प्यारे हैं। चलो चलो चलते हैं यहाँ से। ओ नो, हम तो आ गए। चलो चलो सभी को उतारते हैं। देखिए हमारे पास इतने हो गए खिलौने। यहाँ पर तो खाने वाले भी हैं दोस्तों। ओ नो, देखो कितने प्यारे प्यारे हैं हमारे पास। चलो चलो डक को रख देते हैं। देखो कितने प्यारे हैं हमारे पास। दोस्तों, हमारे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। देखो हमारे पास इतने सारे। चलो बेबी को उतार देते हैं। ओ नो, कितने प्यारे छोटी बेबी को भी उतार देते हैं। देखो इतने सारे हैं हमारे पास।